नमस्कार साथियों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए हैवेल्स लॉयड का वॉशिंग मशीन है। ये 8 kg का है और कलर कॉम्बिनेशन देखिए बहुत ही प्यारा है। साथ में ट्रांसपेरेंट ग्लास और हाइड्रोलिक, जो डोर है इसका हाइड्रोलिक है और ऊपर से ट्रांसपेरेंट ग्लास लगा हुआ है। कलर बहुत अच्छा है। गारंटी वारंटी की बात करें, यह 5 ईयर कंप्लीट वारंटी है और 10 ईयर मोटर और स्पिन की। बेस्ट प्राइस में है 14,800 रुपये का। धन्यवाद।